अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। जनाब अभी मैं आया हूँ उस्ताद के साथ उसके प्लॉट पर जहाँ उसका घर बन रहा है। तो बड़े लेवल का मौसम बन चुका है, अभी देख सकते हैं आप इधर बड़े मज़े का मौसम बन चुका है। और जैसे का पर ये प्लॉट बन रहा है ना, तो आपको मैं नाम भी बता सकता हूँ, इसका नाम है शादी टाउन। तो मैं दिखाता हूँ आपको घर। ये तो है वेदर की सिचुएशन, रिमोट संग ये बनना ये झोंपड़ियां वाले मतलब कि बड़े लेवल के घर बने हुए यार। लेकिन जरा उस्ताद का घर बन सॉरी यार मैं तो उर्दू पहनूँ, लेकिन जो मेरे उस्ताद का घर बन रहा है ना, वो मैं आपको फ़ोटो में दे दूंगा। शायद वीडियो में उस्ताद से मांगूंगा, अगर वीडियो में तो पिक्चर मिल गई, जो है नक्शा है ना वो मिल गया, तो मैं आपको लाजमी दे दूँगा। लेट्स सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल एंड कंटिन्यू द वीडियो। जनाब बड़े बारिश थी है, लेकिन अस बर्गर कहने देना अपने वास्ते रोटी का टाइम होना। बारिश इतनी थी है ना सुपर हाईवे जो जाए थे, लेकिन बड़ी ज़ोर की बारिश है। मोबाइल तक काटने से लेकिन इतना ही मज़ा आया ना कि मतलब क्या सही करने मैंने पैसे होते हैं 99 पैसे। रोटी का टाइम गुजर चुके, रोटी का टाइम आए कि मतलब बर्गर कहने दिन अपने वास्ते रोटी का टाइम तो मैं गुजर गए। फीलिंग तो ठीक होनी है एक केरी फीलिंग यार पोसा में वाइट सीमेंट है ये तो फोन करते रहे सामने है ना। रायता कहना कि क्या है लगता जैसे ये बड़ा दे आजा थोड़ी होती है ना, कोई धोखा ना दो। काम शाम का दुकान से आ गया ना। मैंने कहा मेरी आधी वीडियो तो अच्छी लगी, उसे घर मेरी आधी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बाल मिल सो इंशाल्लाह कल मैं तो आवे साडा आवे जे तो आने होता तो आपको क्या देगा सही। बाल मिल सो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो। चला हाफिज तो या अल्लाह हाफिज। चलो ठीक है आ कोई मेरे को हुने छोड़ दे वसीम आके पैंदल वदे आके दे देना चाहिए बस अल्लाह पैंदल वदे भाई आ कोई अच्छा से अल्लाह हाफिज। मैं प्यारा।